السلام عليكم. بسم اللہ کر لیتے ہیں جیسے تیسے بھی ہو. ابھی تک میں سیٹنگ میں مصروف ہوں اور یہ سٹریمنگ کچھ کچھ تو سمجھ میں آ رہا ہے. اچھا, یہ میں تھوڑی سی تیاری کے لیے بتا رہا ہوں. رزبری پائی کے بہت سارے ماڈلز ہیں اور مختلف قسم کے پروڈکٹس ہیں, لیکن یہ تین جو ماڈلس ہیں یہ بہت زیادہ مارکیٹ میں استعمال ہوتے ہیں, اور ہم لوگ انہی میں سے آگے پیچھے استعمال کیا کریں گے اپنے ایکسپیریمنٹس کے دوران. یہ جو میرے ہاتھ میں ہے یہ اس کو رزبری پائی 0W کہتے ہیں. یہ سب سے چھوٹا اور ہلکا ماڈل ہے, اور یہ عموماً جب آپ کوئی پروڈکٹ بناتے ہو, جیسے بہت ہی ہلکا ہے تو اس کو مثلاً کواڈ کاپٹر بنانا ہے یا کوئی روبوٹ بنانا ہے یا اس قسم کے, وہ تو اس کے پروگرامنگ کر کے اس سے وہ چلایا جاتا ہے, اور یہ زیادہ تر ایسے کاموں میں آتا ہے. لیکن یہ پورے کا پورا سسٹم ہے, اور آپ اس کو بھی بطور ڈیسک ٹاپ کے استعمال کر سکتے ہیں. میں صرف یہ بتاؤں گا کہ جب آپ یہ اپنے لیے کوئی سسٹم لیں تو اس کے بارے میں ذرا تھوڑی سی جو ہے نا جو تجربات ہیں میری, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات تو یہ کہ جب آپ اس کو خریدیں گے تو اس میں یہاں پہ یہ جو پنز ہیں یہ لگے نہیں ہوتے ہیں, بلکہ یہ علیحدہ آتے ہیں. تو اگر آپ کو پھر ان پنز کی ضرورت ہو تو یہ پنز جو ہے نا پھر آپ کو اس میں لگانے پڑیں گے اور خود سولڈر کرنے پڑیں گے. جیسے کہ یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, یہ ایک ہے جس میں یہ آلریڈی سولڈر ہو چکے ہیں اس والے سسٹم میں. یہ دیکھیں یہ پنز ہیں, اور یہ رزبری پائی میں پہلے سے نہیں تھے, اور ہم نے اس کو سولڈر کر کے ایسا بنایا ہے. یہ پیچھے سے دیکھ کے سولڈر ہیں اس کے لگے ہوئے ہیں. یہ ذرا سا مشکل کام ہے, تو آپ جو ہے نا اگر فرض کریں خود اس کو بغیر پنس کا استعمال کرنا چاہیں تو بالکل ممکن ہے, لیکن اگر آپ کو پنس کی ضرورت ہو تو پھر آپ کو جو ہے نا تھوڑی سی سولڈرنگ کرنی پڑے گی. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ اس کو استعمال کریں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہاں پہ یہ بہت چھوٹے چھوٹے وہ لگے ہوئے ہیں, یہ جو USB کے پورٹس ہیں. اس کے لیے آپ کو ایک خاص قسم کا کنورٹر چاہیے ہوگا. یہ مثلاً USB کا ہے, یہ میں اس میں دیتا ہوں, تو یہ جو ہے نا یہ چھوٹا ہے, اور یہ چھوٹے سے یہ بڑا ہو جاتا ہے. یہ والا عام ہے, اس میں آپ جو ہے نا اس کے لگا سکتے ہیں جو کوئی بھی مثلاً جو اسٹینڈرڈ USB کا ڈیوائس ہے اس کا کیبل آپ اس میں لگا سکتے ہیں. تو آپ کو اس قسم کی کوئی چیز چاہیے ہوگی جو کہ رزبری پائی 0W کے یہ جو چھوٹے والے پورٹس ہیں ان کو ایسے میں کنورٹ کر دیں جو کہ مارکیٹ میں ایزیلی اویلیبل ہوں. ویسے آپ کر سکتے ہیں, لیکن مارکیٹ میں یہی سب چیزیں پاکستان میں اویلیبل ہوتی ہیں. پھر بھی اگر آپ دیکھیں تو ایون یہ لگانے کے بعد بھی آپ کو صرف ایک پورٹ مل جاتا ہے جو کہ آپ استعمال کر سکتے ہیں USB کا. تو اس میں اکثر ہم لوگوں کو پھر ایک ہب لگانا پڑتا ہے. یہ ہب 4 پورٹ کا ہے, اس کو اگر آپ اس میں دے دیں تو آپ کو جو ہے نا 4 پورٹس مل جاتے ہیں. اب کہیں جا کر کے اگر آپ چاہیں کہ اس رزبری پائی 0 کو ایز اے ڈیسک ٹاپ استعمال کر لیں, یا جب آپ اس کو کنفیگر کریں گے تو آپ کو ضرورت پڑے گی کہ آپ اس کے ساتھ کی بورڈ لگائیں اور ماؤس لگائیں. تو کی بورڈ اور ماؤس کے جو وہ ہیں کیبلز ہیں وہ یہاں پہ آرام سے لگ جائیں گے, اور آپ جو ہے نا اس کو استعمال کے قابل بنا سکیں گے. یہ اس کے ساتھ کی لوازمات ہیں. اگر آپ رزبری پائی 0W آرڈر کر دیں اور وہ آ رہا ہو اور آپ نے ساتھ جو ہے نا یہ چیزیں نہیں آرڈر کی ہیں, تو آپ کو بعد میں 1-2 ہفتے اور انتظار کرنا پڑے گا کہ ان چیزوں کو جمع کر سکیں. تو یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کو زحمت نہ ہو جب آپ جو ہے نا کوئی سسٹم اپنا سیٹ اپ کرنا چاہیں تو مکمل طور پہ معلومات ہو آپ کے پاس. اچھا, اب یہ ایک اور بھی اس میں ایک چیز ہے, یہ اس میں جو HDMI کا پورٹ ہے یہ والا, یہ چھوٹا ہے, اور عموماً جو بازار میں آپ کو HDMI کے کیبلز ملیں گے وہ اس سائز کے ملیں گے. تو جو کیبل آپ کو بازار میں ملے گا وہ ڈائریکٹلی اس میں نہیں لگ سکے گا, تو آپ کو یہ اڈاپٹر چاہیے. یہ اڈاپٹر جو ہے نا اس میں فٹ ہو جاتا ہے, اور یہاں پہ اب آپ جو ہے نا آپ کا جو عام HDMI کا جو کیبل بازار سے ملتا ہے
वो यहाँ पे आपको उसमें आप लगा सकेंगे, और फिर आप इसको HDMI मॉनिटर के साथ अटैच कर सकेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर आपने रसबरी पाई 0W बतौर डेस्कटॉप के लगाना है तो फिर आपको ये ज़्यादा मुनासिब नहीं लगेगा, इसलिए कि जब आप इसके साथ ये लगा दें, फिर ये लगा दें, 4 पोर्ट का हब लगा दें, और फिर इसके साथ ये कन्वर्टर लगा दें USB का, तो आपकी जो रसबरी पाई 0W की कीमत है वो तकरीबन रसबरी पाई 3 के बराबर हो जाती है। तो इस लिहाज से जो है ना, आपको अगर आम इस्तेमाल के लिए चाहिए तो रसबरी पाई 3 में आपको पावर भी ज़्यादा मिलेगी, और आपको जो है ना ये फ़ायदा होगा कि उसमें ऑटोमेटिकली ये चीज़ें शामिल हैं, आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि वो एक्स्ट्रा लगा दें। और ख़ास तौर से ये पिंस के बारे में जो है ना, ज़रा थोड़े से मुहतात रहें, इसलिए कि इसको सोल्डर करना काफ़ी मुश्किल होता है। मैं आपको यहाँ पे रसबरी पाई 3 भी दिखा देता हूँ। ये रसबरी पाई 3 है, अगर आप इसको गौर से देखें तो इसमें 4 USB के पोर्ट्स हैं जो कि ऑलरेडी स्टैंडर्ड हैं। तो आप कोई भी USB डिवाइस इसमें, मसलन जो हमारा वो केबल का उसका जो है माउस का, या उसका जो केबल है वो आराम से इसमें फिट हो जाएगा, कीबोर्ड का, माउस का, या कोई भी USB डिवाइस हो आप इसमें लगा सकते हैं। यहाँ पे USB का स्टिक हो, कोई और चीज़ हो, इसमें आपको यहाँ पे एक लैन पोर्ट भी मिलेगा। लैन पोर्ट का ये फ़ायदा है कि अगर आपके पास कोई DSL के साथ जो है ना केबल लगानी हो तो डायरेक्टली इसमें लगा सकते हैं आप, और ये जो है ना आप इंटरनेट पे इसको कनेक्ट कर सकेंगे। यहाँ पे आपको मिलेगा स्टैंडर्ड HDMI, यहाँ पे आपका जो बाज़ार में अवेलेबल केबल है वो डायरेक्टली इसमें फिट हो जाएगा। ये मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखें, ये अमूमन इस तरह के केबल्स बाज़ार में अवेलेबल हैं, तो ये जो है ना सीधे सीधे इसमें लग जाएगा, आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी वो करने की। ये देखिए फिट हो गया इसमें। तो कीबोर्ड और माउस और ये HDMI का जो केबल है, ये आपको बेसिकली चाहिए होंगे फॉर कॉन्फ़िगरेशन और फॉर रनिंग दिस सिस्टम इनिशियली। जब ये एक दफ़ा सेटअप हो जाए और आपका काम इस नोयत का हो कि आपको सर्वर के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं, या कोई बोर्ड बग़ैर किसी मॉनिटर के, या बग़ैर कीबोर्ड और बग़ैर माउस के चलाना चाहें, फिर ठीक है, उस तरह से चलेगा ये। लेकिन आपको सेटअप करने के लिए और चलाने के लिए ज़रूर ये इस्तेमाल करना पड़ेगा कि आप इसमें जो है ना स्टैंडर्ड कीबोर्ड्स और स्टैंडर्ड माउस और स्टैंडर्ड HDMI का मॉनिटर को एक लगा दें, ताकि आप इस पे काम करके इसको कॉन्फ़िगर भी कर सकें और चला करके देख भी सकें। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि इसमें भी पावर का जो पोर्ट है वो बिल्कुल स्टैंडर्ड जो आपका मोबाइल का वो सॉकेट है वही है। इसमें आप जो है ना कोई भी चार्जर लगा सकते हैं, और रसबरी पाई 0W में भी यही स्टैंडर्ड वो है। ये वाला पावर का है और ये वाला USB का है, दोनों में थोड़ी सी कन्फ्यूजन है इसलिए कि बिल्कुल एक जैसे हैं, लेकिन अगर आप गौर से देखें तो इसके ऊपर लिखा हुआ है। तो ये जो है ना, ये यहाँ पे अगर आपको पावर का वो लगाना हो चलाने के लिए, तो कोई भी जो अभी मैं आपको बताऊंगा कि जो पावर का सोर्स है उसका जो केबल है वो स्टैंडर्ड साइज़ का है, और ये इसमें फिट हो जाएगा। रसबरी पाई 3 में भी यही सिचुएशन है। तो ये दोनों मॉडल्स आपको जो है ना आराम से आप चला सकेंगे। ये रसबरी पाई 4 है, 4 में और भी कॉम्प्लिकेशंस हैं इसमें, खैर और तो कुछ ख़ास नहीं है इसमें। ये फ़र्क है कि यहाँ पे आपको जो दो पोर्ट्स नज़र आ रहे हैं, जो कलर्ड हैं, ये 3.0 के हैं, और दो जो हैं ये स्टैंडर्ड किस्म के हैं 2.0 के। साथ लेन जो इसका है वो गीगाबिट का है, और इसी तरह जो है ना यहाँ पे इसकी कॉम्प्लिकेशन ज़रा ज़्यादा है, तीनों चीज़ें ये मुख्तलिफ हैं। इसका जो है ना दो HDMI के मॉनिटर्स को आप लगा सकते हैं, दो आउटपुट्स हैं HDMI के, लेकिन ये बहुत ही छोटा वो है HDMI का पोर्ट है। और इसको आप अगर आप रसबरी पाई 4 ख़रीद रहे हैं तो मेक श्योर कि आप इसका भी कोई साथ बंदोबस्त कर लें, इसलिए कि रसबरी पाई मेरे कई दोस्तों के पास आ चुका है और फिर वो जो है ना ढूंढते रहते हैं कि इसको आप लगाएं कैसे, कनेक्टर नहीं मिल रहे हैं। तो इसका कनेक्टर जो है मेरे पास जो है वो केबल टाइप का है, ये बहुत ही पतला सा HDMI का एक तरफ को है, ये इसमें फिट हो जाता है, और ये दूसरी तरफ को जो है ना वो बड़े वाला ये वाला है, ये वाला उसमें जाके मॉनिटर में लग जाता है, सीधे सीधे मॉनिटर में लग जाता है। तो ये केबल आपको साथ चाहिए होगी इस किस्म की,
रसबरी पाई 4 भी ऑर्डर कर लें बेशक, और 7 केबल भी ज़रूर ऑर्डर कर लें, बल्कि 2, इसलिए कि 2 मॉनिटर्स हैं तो हो सकता है आपको 2 की ज़रूरत पड़ जाए। एक और कॉम्प्लिकेशन यहाँ पे जो रसबरी पाई 4 की है वो ये है कि यहाँ पे जो ये जो पावर का जो इसका इनपुट है सॉकेट, वो सी टाइप का है। तो या तो आप उसी टाइप का कोई पावर का वो चार्जर किस्म की चीज़ दे, पावर के अडाप्टर्स का भी मैं बता रहा हूँ आपको, वो चाहिए होगा, या फिर आपको इसमें भी कोई एक अडाप्टर लगाना पड़ेगा। ये सी टाइप को आम अडाप्टर में कन्वर्ट करने के लिए, तो आप इसको ये लगा दें और फिर इसके बाद जो है ना ये लग करके, इसके बाद नॉर्मल स्टैंडर्ड जो पावर का वो चार्जर है उसका वो जैक इसमें लग जाएगा। तो ये इसकी जो है ना थोड़ी सी 7 लवाजमात हैं जो मैं बताना चाहता था, ताकि जब आप अपने लिए कुछ या बच्चों के लिए वो लगाना चाहें तो उसमें ये आ सके, और आप जो है ना वो आराम से जो है ना काम शुरू कर सकें। रसबरी पाई 4 के बारे में मशहूर ये है कि ये गर्म बहुत ज़्यादा होता है, तो मैंने इसके ऊपर यहाँ पे एहतियातन एक हीट सिंक लगाया हुआ है। वैसे जब आप इसको प्रॉपरली इस्तेमाल करेंगे और लॉन्ग उसके लिए इस्तेमाल करेंगे ड्यूरेशंस के लिए, तो फिर आपको यहाँ पे बाकायदा फ़ैन लगाना पड़ेगा। ये जो है ना रसबरी पाई 4 बहुत पावरफुल है, इट्स ए वेरी मार्वलस पीस, और अब इसके इसके जो है ना कई फ़ायदे नज़र आ रहे हैं। इसके 3 मॉडल्स हैं, एक में 1 GB रैम है, दूसरे में 2 GB रैम है, और तीसरे में 4 GB रैम है। ये 2 GB वाला है, ये थोड़ा सा मीडियम प्राइस्ड है, और वो 4 GB वाला सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव है। तो ये तीनों मॉडल जो है ना, इसको अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको इसके साथ की ये चीज़ें चाहिए होंगी, और ये सारे जो है ना इनमें से जो भी आप चाहें आप ख़रीद सकते हैं, और इसमें फ़र्क कोई नहीं होगा काम के लिहाज से, काम सारे करेंगे। और आप इसकी स्पेसिफिकेशंस देख लें, 0W की भी स्पेसिफिकेशंस देख लें, उसके ऊपर गूगल करें, और 3 की भी कर देख लें और 4 की भी देख लें, तो आपको पता चल जाएगा कि क्या फ़र्क है इसमें। सबसे ज़्यादा मसाइल जो है ना पावर की वजह से आते हैं और पावर केबल्स की वजह से आते हैं। तो मेरा मशवरा आपको ये होगा कि आप बहुत बेहतरीन किस्म के पावर सप्लाईज़ देख लें और बेहतरीन किस्म के पावर के केबल्स देख लें, अगर आप जो है ना सही काम करना चाहते हैं अनइंटरप्टेड, तो आपको ये ज़रूर करना पड़ेगा। ये मेरे पास एक अडाप्टर है जो कि उसका है बिल्कुल जैसे चार्जर होते हैं, लेकिन ये रसबेरी पाई का अपना है। ये काफ़ी एक्सपेंसिव भी है, और ये जो है ना ये बिल्कुल स्टैंडर्ड है, ये 2.5 एम्पेयर्स का है, तो इससे तीनों चल जाते हैं आराम से। और ये इसका जो है ना सबसे ज़्यादा रिकमेंडेड पावर सप्लाई रसबेरी पाई वाले यही देते हैं जो इनकी अपनी प्रोडक्ट है। मिल जाता है पाकिस्तान में, लेकिन ये है कि थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि ये वाला जो आम वाला जो घरों में इस्तेमाल होता है, ये चार्जर आपको बिल्कुल पावर सप्लाई दे देगा, काम कर लेगा, या आप कोई भी केबल डाल दें जो अच्छी क्वालिटी की हो, और इसको जो है ना यहाँ पे उसका दूसरा एंड दे दें, तो 3 और 0W के लिए ये काम कर जाएगा। किसी हद तक 3 के लिए थोड़ा सा कमज़ोर होगा, लेकिन 0W तो आराम से चल जाएगा, ऐसे वो ज़रा कम कंज्यूम करता है। ये मुझे एक मिला है मार्केट में, एक पावर का वो जो है ना चार्जर, इसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये 3.1 एम्पेयर का है। ये सबसे अगर ये वाकई सही मानों में 3.1 का है, और मेरा ख्याल है, तो ये सबसे बेस्ट है, लेकिन एक बात का ख्याल रखें कि इसकी केबल बड़ी बेकार है। तो आप जो है ना अगर ये लगाना चाहें तो इसके 3 ऊपर जो सॉकेट्स हैं, तो केबल जो है ना अच्छी क्वालिटी का लेके उसमें लगा दें, और ये या छोड़ दें या काट दें बेशक जो है ना, लेकिन इसमें से अगर आप चलाना चाहें तो मेरा ख्याल ये कि हो सकता है कि ये रसबरी पाई 4 को भी चला सकें। तो ये आप ज़रूर देखें इसके ऊपर कि कितने एम्पेयर्स का आप जो है ना वो चला रहे हैं। रसबरी पाई 4 जो है वो ज़्यादा कंज्यूम करता है, वो तकरीबन 3 एम्पेयर या 3.1 एम्पेयर के करीब करीब जो है ना, अगर हो तो ज़्यादा आसानी से आप उससे काम ले सकते हैं। ये आखिर में मैं आपको ये बता दूं कि आपको ज़रूर SD कार्ड चाहिए होगा। SD कार्ड को जो है ना वो ख़रीदने से पहले आप उसके ऊपर देख लें कि क्या लिखा हुआ है। नॉर्मली जो है ना इसके साथ जैकेट भी आपको ज़रूर चाहिए होगा, तो ऐसा SD कार्ड ले लें जिसका जैकेट भी हो। ये SD कार्ड इसके अंदर इस तरह से फिट हो जाता है
ये वाला, ये देखिए, ये रिकार्ड है छोटा, और ये जैकेट है उसका। जैकेट इसलिए चाहिए कि हम इसके ऊपर जब सॉफ्टवेयर डालेंगे तो ये जैकेट ही के साथ जो है ना, मोस्ट लैपटॉप्स में ये उसका सॉकेट होता है और उसमें चला जाता है। तो एसडी कार्ड फास्टेस्ट पॉसिबल एसडी कार्ड ले लें जहाँ से भी हो, इसलिए कि इसके एक्सिस ही, ये बेसिकली हार्ड डिस्क का काम करता है उसमें, रेसबेरी पाई के साथ। तो हार्ड डिस्क पे जितना भी एक्सेस होगा, इनपुट आउटपुट होगा, तो उसकी स्पीड जो है ना, इस पर डिपेंड करेगी कि आपके पास कितने क्वालिटी का अच्छा एसडी कार्ड हो। अमूमन सैमसंग के या एवो के या इस तरह के जो है ना, ये किंगस्टन भी अच्छा है, लेकिन आप देखा करें इसके ऊपर, इसकी जो क्वालिटी है उसके ऊपर लिखा होता है कि क्लास 10 का है। अगर क्लास 10 का है तो इसका मतलब ये है कि ज़रा स्पीड इसकी अच्छी है और ये करेगा काम। मैंने नोट किया है कि कैमरों में जो इस्तेमाल होते हैं एसडी कार्ड्स, वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के होते हैं और उसकी एक्सिस स्पीड भी फास्ट होती है। तो कोशिश करें कि आप जो है ना, जब एसडी कार्ड ख़रीदें तो अच्छी ख़रीदें। ऑप्टिमम जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं काम के लिए, इस किस्म के कामों के लिए, तो वो 16 GB का लेते हैं। 8 GB से भी काम चल जाता है, लेकिन 16 GB का कार्ड हो तो आप सुकून से आप उसके ऊपर सारे काम कर सकेंगे जो नॉर्मल है। और अगर बहुत ही कोई एक्स्ट्रा किस्म का वो स्पेस आपको चाहिए और मुख्तलिफ किस्म के काम है, तो फिर 64 GB का भी एसडी कार्ड जो है ना, इसमें लग जाता है, 128 का भी लग जाता है। तो ये एसडी कार्ड जो है ना, इज़ नॉट ए वेरी गुड डिवाइस। आप इसको नोट कर लें कि ये, इसकी क्वालिटी अगर अच्छी ना हो तो आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो करप्ट होगा और जो लाइफ होगी इसकी बड़ी शॉर्ट होगी। तो क्वालिटी एसडी कार्ड की ज़रूरी है, चेक करें कि आप जब ख़रीदें तो अच्छे क्वालिटी का एसडी कार्ड ख़रीदें। इसको हम जारी रखेंगे सिलसिले को, और अगले उसमें मैं कोशिश करूँगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ना, इसके ऊपर इंस्टॉल करके किसी एक वाले सिस्टम में डाल दें और तीनों को चला के दिखा दें कि क्या जो है ना, इसके वो हैं अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या क्या हुआ आता है और स्पीड में क्या कोई फ़र्क है कि नहीं। स्पीड के बारे में तो कोई ख़ास कंसर्न नहीं है। मैं आपको अगले उसमें इंशाल्लाह कुछ थोड़े से सेंसर्स का भी लिस्ट दूंगा, ताकि आप इसके ऊपर जब करेंगे तो क्या करेंगे आफ्टर ऑल ना, हमारी जो टारगेट है वो यही है कि इसके ऊपर हम एक्टिविटीज़ करेंगे, और एक्टिविटीज़ के लिए आपको इसके साथ कनेक्ट करना पड़ेगा कुछ लोगों चीज़ों को। तो ये रेसबेरी पाई 3 है, इसमें तकरीबन 40 पिन्स हैं यहाँ पे। इसके साथ तारें लगती हैं, तारें जाती हैं चीज़ों में, वो चीज़ों से आती है डेटा यहाँ पे, और वो हम कलेक्ट करते हैं उसके मुताबिक, उससे फिर यूज़ करते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं, ये सब कुछ चलेगा इंशाल्लाह। तो अल्लाह हाफिज़। अभी ये लेट भी है, लेकिन मैंने सोचा कि कम अज़ कम स्टार्ट कर लें और देखें कि कैसे जो है ना आगे जाता है। लेट्स होप। अगर आपका कोई सवाल हो तो आप ज़रूर उस कमेंट्स में सेक्शन में लिख दें, और फिर उसके बाद जो है ना, मुझे अगर फर्ज करे मालूम हो तो उस जवाब दे दूंगा, और अगर ना हो तो हम मिल करके सर्च करेंगे और किसी न किसी तरह से मसले को हल करेंगे। अगर आपके पास, बल्कि हैं ही हमारे ग्रुप में बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं, PhDs भी हैं, तो अगर कुछ आप कंट्रीब्यूट कर सकें तो प्लीज़ कमान, और अपनी अपनी वो इस्तेआत के मुताबिक इसे डाल दें इस कार्य खैर में। ये बच्चों के लिए है और लड़कों के लिए है और लड़कियों के लिए है, जो कि घरों में स्टैंडर्ड है और कोरोना की वजह से अपने कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स में नहीं जा सकते हैं। तो अगर कोई इस वजह से कोई फ़ायदा उनको मिलता है तो वाई नाट। थैंक यू वेरी मच।